भाई गाड़ी का सीन हो गया बंद, गाड़ी लोन चलने का। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल MT07 सुमित के साथ में। जैसे कि भाई आप लोग देख रहे हैं, आप लोग सोच रहे होंगे हम लोग कहाँ जा रहे हैं, बट हम लोग जा रहे हैं NJP। टाइम हो रहा है तो 22। तो वही हम लोग, आप लोग गैस करो, हम लोग किसको लाने जा रहे हैं। यहाँ से ले ले, यहाँ से ले ले, यहाँ से ले ले, इधर से भी जा सकते हो। हाँ, यहाँ से भी जा सकते हो, बट यहीं से ले ले, यही तो प्राइवेट अपना रास्ता है। तो आप लोग सोच रहे होंगे भाई कि हम लोग अचानक यहाँ पर कैसे आ चुके हैं, बट हम लोग आए हैं, क्या ही बोले, अब बताए कि नहीं बताए, चलो बता ही देते हैं। अजय भाई को लेने, अजय भाई आज कोलकाता से आ रहे हैं। ठीक है, तो आप लोग सोच रहे हो कि भाई गला इतना क्यों बैठा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे इतना गर्मी पड़ रहा है ना, अचानक गर्मी, अचानक बारिश, क्या ही बताएं किस वजह से गला भी बैठ गया है। यहाँ पे स्पॉटी फॉक्स भाई का भी गला बैठ चुका है। ठीक है, यहाँ पे इतना ही अंधेरा है कि क्या ही बोले। और अभी टाइम कुछ हो रहा है आपका 2:22 हो रहा है। ओह माय गॉड, और बारिश में दिखता भी नहीं है, बारिश में दिख भी नहीं रहा है, सब पानी भर गया गड्ढा। क्या है इतना गड्ढा। सब पे देख रहे हम लोग NJP पहुँच चुके हैं, न्यू जलपाईगुड़ी स्टेशन। तो अजय भाई का भी पिक करेंगे, बट अजय भाई का भी आने में टाइम लग गया, तो हम लोग थोड़ा पहले ही आ चुके हैं। जस्ट यहाँ पे बारिश ख़त्म हुआ है। ठीक है, तो देखिए आप लोग, हम लोग अपना जगह में पार्क करके फिर चाय वाय पीते हैं। उसके बाद फिर स्टेशन में बैठते हैं, देखते हैं रात के टाइम में प्लेटफॉर्म टिकट मिलता है कि नहीं। अगर मिलता है तो ठीक है ले लेंगे, नहीं मिलता है तो नहीं लेंगे, ऐसे ही घुस जाएंगे। और आप लोग सोच रहे होंगे कि हम लोग 1 महीने से कहाँ गायब है, तो ये रीज़न आपको हम लोग बाद में बताते हैं। पहले आप लोग ये वाला राइड एंजॉय कीजिए, क्योंकि 1 महीने से हम लोग ने एक ब्लॉग नहीं डाला है, इस वजह से सॉरी। इसका भी एक बहुत दिन के बाद बहुत सारा रीज़न है उस वजह से। और आप लोग कुछ एक चीज़ नोटिस भी कर रहे होंगे स्कूटी में, ठीक है, सब कुछ वो आप लोग ये स्कूटी में आप लोग नोटिस कर रहे होंगे, बट आप लोग बताइए, हम लोग आगे बताते हैं इसमें क्या चीज़ मिसिंग है। तो हम लोग आगे मिलते हैं। देखिए ये हम लोग का स्टेशन न्यू जलपाईगुड़ी का। ठीक है, तो लॉक कर दे इसको। शायद स्टेशन में घुस चुका है, बट चलो देखते हैं अंदर। ठीक है, चलो अंदर मिलते हैं। तो भाई लोग, हम लोग अभी आए हैं एक चाय का दुकान में, देखते हैं भैया के पास में। तो ओ भाई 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 देख रहे भाई, क्या ही भैया को चाय बनाने के लिए बोले, देख रहे हो। यहाँ पे NJP में आप लोग आइए तो ये वाला चाय का दुकान में ज़रूर रहिएगा। देख रहे हो भाई, ओ भाई क्या ही व्यू भाई। यह हमारा हम लोग का ये लोकोमोटिव पहले का, बट ये ऐसे बनाया है न्यू जलपाईगुड़ी का, आप लोग व्यू देख सकते हो। ठीक है, तो हम लोग बैठ के आराम से चाय पीते हैं और अजय भाई को कॉल करते हैं, पूछते हैं कहाँ पे है अभी। यहाँ पे अजय भाई अभी बैठे हुए हैं, भैया अभी एकदम फुल रैप में एकदम चाय बनाएंगे अभी, फुल रैप में। चलो हम लोग अजय भाई को कॉल करते हैं और चाय पीते हैं आराम से। चलो आप अंदर में सीधा एक बार में आप लोग को अंदर में मिलेंगे। तो भाई लोग, हम लोग अंदर आ चुके हैं और हम लोग जा रहे हैं यहाँ से, बट पता नहीं ये तो फ़िलहाल बंद है या फिर कोई बंद कर दिया, पता नहीं। रात को बंद रहता है, तो वही यहाँ पे ये बंद है, अभी चढ़ना पड़ रहा है यार। ओ भाई टांग बिक गया, ओ भाई भाई भाई। अभी अजय भाई से कॉल करके पूछा गया है, तो वो अभी फ़िलहाल तो अलवाबाड़ी स्टेशन पहुँचा है। टिकट काउंटर यहाँ से जाइए, नीचे उतर के मिल जाएगा। ये भैया शायद न्यू थे तो इनको पता नहीं था कि कहाँ पे हैं। तो हम लोग पहुँचे एकदम प्लेटफॉर्म में। NJP प्लेटफॉर्म एकदम ऐसा दिखता है, एकदम लंबा, आपको चलते रहो एकदम वो जगह पे आके ख़त्म होगा। और यहाँ पे आपने कितना, यहाँ पे प्लेटफॉर्म है 7-8 ना। तो आप लोग को 1 से लेके 7-8 तक चलना पड़ेगा, वो भी 1-2 कदम नहीं, चलते रहो भाई। देख रहे हो भाई, न्यू जलपाईगुड़ी लिखा हुआ है। रात का टाइम है भाई, व्यू कुछ ज़्यादा ही अच्छा आता है। तो चलो भाई सीधा स्टेशन के अंदर में मिलते हैं। यहाँ पे लंबा बना के उतना मज़ा नहीं आएगा।
सो भाई लोग अब हम लोग यहाँ पे आ गए। अभी ट्रेन आया, आधा घंटा डिलेड। टाइम कितना हो रहा है? टाइम हो रहा है 5 बज गया यार। हम लोग यहाँ से 1 बजे निकले थे यार, अभी आके पहुँचे हैं स्लीपर क्लास में। बट कहाँ पे पता नहीं चल रहा है, तो चलो देखते हैं किस साइड में होना चाहिए। चल उधर चल, कॉल करके पूछता है, रुक। यार यस बता रहा। चलो भाई, तो कॉल आ रहा है भाई का। भाई वेलकम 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 भाई, वेलकम। चलो अरे भाई क्या ही ब्लॉग कैसे बनाऊं भाई। यहाँ पे आप अजय भाई आ चुके हैं, ठीक है यार। इसका चक्कर में तो आज का पूरा नींद खराब हो गया यार, पूरा नींद खराब हो गया, सो भी नहीं पाए इस हरामखोर के चक्कर में। तो चलो भाई, अब सीधा गाड़ी पे मिलते हैं यार। अब ब्लॉग बनाने का बिल्कुल भी इच्छा नहीं कर रहा है। आ चुके हैं बाहर। अब हम लोग को अजय भाई का रिएक्शन लेना है। अजय भाई का क्या रिएक्शन रहता है भाई भाई भाई, अजय भाई का क्या रिएक्शन रहता है, मेरे को सोच के थोड़ा कॉमेडी लग रहा है। अभी अजय भाई का रिएक्शन लेना है और आप लोग को दिखाना है कि क्या चीज़ मिसिंग है। वो चीज़ आप लोग कमेंट करके बताना है। वो चीज़ आप लोग, मेरे को पता है एक बार में आप लोग को पता चल जाएगा, बट फिर भी हम देखना चाहते हैं। ये देखो भाई, यहाँ पे अपना स्कूटी खड़ा है। यहाँ पे देखते हैं, आप लोग देखिए पूरा इसको 360 हम लोग दिखाते हैं। क्या क्या चीज़ मिसिंग है, बस वो बताओ। ओ भाई, अरे थोड़ा मुंह दिखाना थोड़ा, क्या हो गया? ओ भाई साहब, चलो तो भाई आप सीधा थोड़ा राइड का एंजॉय लेते हैं। भाई हम लोग अब निकल चुके हैं यहाँ से एनजीपी से। अभी अजय भाई चला रहे हैं, ठीक है। भाई थोड़ा चौक पर गए हैं क्योंकि एडिशनल क्या ही बोले इसको, एग्जॉस्ट जितना भी मॉडिफाई किया था गाइस, सब कुछ खुल चुका है, सब कुछ खत्म, कुछ भी नहीं है गाड़ी में। अभी न्यू लगेगा। आप लोग यहाँ से निकल चुके हैं क्या? हाँ हाँ हाँ, तो भाई अब हम लोग निकल चुके हैं यहाँ से एनजीपी से। अजय भाई का हाथ एकदम नहीं बैठा हुआ है, एकदम नहीं। क्या तो? अरे इंजन में इसको चेक करवाना पड़ेगा। चल ना आराम चला, आज ही सर्विसिंग दे। आप आज ही सर्विसिंग देगा ना? अरे अपना पार्टी आ गया है ना, आपको कोई चिंता ही नहीं है। तो अभी इसमें कुछ टाइम हो रहा है 4:30, बज रहा है 5 ऐसा कुछ, 5:10-15 हो रहा होगा। तो यहाँ पे अंकल को देखिए, चाचा अंकल को देख लीजिए। आज फॉर्म में थे। ये बारिश के वजह से चलाने का मन नहीं करता, लेकिन चलाना पड़ेगा क्या? चलाना पड़ेगा। राइडिंग इज लव। और लास्ट जब 1 महीना पहले अजय गया तब लास्ट एक वीडियो डाला था, अब आ रहा है तब अब एक वीडियो डालेगा। अजय नहीं तो वीडियो नहीं। जैसे
गाइस लाइफ में फर्स्ट टाइम मैं इतना स्लो जा रहा हूँ। नहीं तो अलग ही लेवल का क्रेज होता है क्या। हाँ इतना स्लो लाइफ में फर्स्ट टाइम है गाइस। क्या है ना कि वो व्हाट अ साउंड मैन। साउंड लेकिन अच्छा दे रहा है। हाँ लग रहा है कि Acropolis है। वाह आप लोग को साउंड भी सुनेंगे, टेंशन नहीं लो, आप लोग को साउंड भी सुनने को मिलेगा। बट अभी इतना विंड का आवाज़ है कि इससे साउंड का आवाज़ नहीं पता चलेगा। चलो भाई, तो आप सीधा मेन रोड में मिलते हैं। यहाँ पे थोड़ा रोड खराब है। यहाँ पे थोड़ा कमी करनी चाहिए। चलो भाई, सब लोग पहुँच गए आप मेन रोड पे। हम यहाँ पे हो सके तो थोड़ा जगह कुदाएंगे या फिर पता नहीं क्या। पहले ट्रैफिक लाइन मानना होगा गाइस। यहाँ पे देख सकते हैं लेडी। येलो लाइट है, अभी कुछ पता नहीं क्या क्या है सीन। अभी क्या सीन है, येलो लाइट में कुछ भी कर सकता है, लेकिन आप कौन आके चला जाएगा समझ में भी नहीं आएगा। हो गया इसका येलो लाइट खत्म, चलाते रह जाओगे। फुल ट्रैफिक लाइन मानना चाहिए ना गाइस। तू ट्रैफिक लाइन क्या मानेगा, यहाँ पीला लाइट में तू क्या समझेगा। ओ भाई, आप अजय भाई कुदा रहे हैं गाड़ी को। ओ भाई भाई, ओ भाई भाई भाई, मजा आ गया बहुत दिन के बाद। अजीब ही आवाज़ फेंक रहा है। क्या हुआ रे बंद? हो गया। ओ भाई गया बहुत गया। बढ़िया। गया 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 सीन हो गया भाई। सीन हो गया है भाई, गाड़ी का सीन हो गया, बंद गाड़ी, लोन चलने का जैसे कि आप देख रहे हैं यार, बहुत बड़ा सीन हो चुका है यहाँ पे। बाइक है, स्कूटी हो चुका है, सीज हो चुका है भाई, क्या ही पता है यार। और इस चीज़ का बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है कि हम लोग वीडियो भी नहीं बना पाए, क्योंकि वीडियो बनाते हैं तो थोड़ा सा अजीब सा लगता है, इस वजह से वीडियो भी नहीं बना पाए। इंजन हो गया था सीज, अजय भाई थोड़ा स्पीड चला रहे थे, इस वजह से यार क्या ही बताएं। थोड़ा सा भाई को भी थोड़ा हेल्प करना पड़ेगा यार, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुका है यार। यहाँ से यार घर तक पैदल पैदल जाना पड़ा यार, 7 से 8 किलोमीटर था यार घर, पैदल पैदल गया यार, खींच खींच के स्कूटी यार, हालत ख़राब हो गया यार। तो आप लोग देखो, हम लोग अभी क्या करें यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो आप लोग वीडियो पूरा देखो, पता है वीडियो लेंदी है बहुत ज़्यादा, लेकिन बार आप लोग बोलो प्लीज़ देखो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करो भाई प्लीज़। आप लोग का थोड़ा सा सपोर्ट से हम लोग का थोड़ा सा यूट्यूब गेन हो सकता है। थैंक यू भाई। आप लोग आगे देखो, हम लोग थोड़ा पूजा का भसान करके उसके बाद हम लोग जाते हैं गैरेज में, गैरेज में स्कूटी बनाते हैं। तो आप लोग भाई प्लीज़ भाई रिक्वेस्ट है, आप लोग पूरा वीडियो देखो भाई।
चलिए चलते हैं गैरेज को। अभी हम लोग ये 3 चक्की में अभी हम लोग ब्लॉग बना रहे हैं। तो भाई हम लोग स्कूटी को आज सर्विसिंग में देने जा रहे हैं। स्कूटी का सीन हो चुका है बहुत बड़ा वाला, तो अभी भगवान को ये बसा के उसके बाद जाएंगे। उसके बाद चलिए आपको सीधा दिखाते हैं शोरूम के अंदर में क्या क्या होता है, उसके बाद बताएंगे आप लोग। भाई हम लोग आ चुके हैं अब गैरेज में। देख रहे हो गाड़ी पूरा खुल चुका है, गाड़ी का एकदम कंडीशन ख़राब है। ठीक है, ये सुजल भाई बार बार मुझ छुपा ले रहे हैं क्योंकि उसका जान पहचान का भाई नाक लंबा वाला भाई मिल चुका है, बट मिलते के साथ में बिछड़ गया है। कोई बात नहीं, नया वाला आएगा 15 तारीख को, आप लोग को वो भी ब्लॉग दिखाएंगे। ठीक है, बट देखिए पूरा एकदम स्कूटी खोल के ख़त्म। क्या ही बोला, अभिषेक भाई का मूड थोड़ा ऑफ है। अजय भाई भी आज कोलकाता से आके यहाँ पे बैठे हुए हैं, मामा भी टेंशन में है। इसको तो ये क्या ही बोलेगा, गधे का तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है। इसका अपना भाई से सिर्फ मतलब है। चलो कोई बात नहीं। टाइम हो रहा है कितना, 2 बज रहा है। अजय भाई बहुत देर से परेशान, तो क्या किया जाए भाई लोग, देखते हैं स्कूटी बनने के बाद अब क्या ही होता है, समझ में नहीं आ रहा है। चलो देखते हैं, थोड़ा बाहर में जाएगा। तो गाइस तो हम लोग निकल चुके हैं अभी। भाई बहुत उदासी छाया हुआ है, स्कूटी अंदर में रखा हुआ है। ठीक है, दिख नहीं रहा होगा, अभी सोच रहे होंगे कि भाई ये किसका गाड़ी चलाने जा रहा है, बट ये हमारा ही गाड़ी है। आप लोग को दिखाया नहीं है, ये निकलता नहीं है। ठीक है, इसको मतलब क्या, इसको थोड़ा सेफली रखा जाता है क्योंकि ये मेरा पर्सनल खुद का बाइक है। स्कूटी भी खुद का ही है, बट क्या ही करें, अभी जा रहे हैं मिनटों से अच्छा चलाने। तो निकलते हैं भाई लोग। क्या होता है, पहला गियर बैक होता है। सिंगल स्टॉक में भाई वो बैक में होता है। भाई लोग निकल चुके हैं, चला रहे हैं। तो आप लोग सब सोच रहे होंगे कि भाई एक और गाड़ी रखना हुआ है, चलाया नहीं कभी, तो इसको थोड़ा सोच रहे अभी दिखाई नहीं, बट इसी में आना पड़ा कि स्कूटी का भी कंडीशन थोड़ा ख़राब चल रहा है, उसका भी सर्विसिंग बाकी है, उसको अभी दिए नहीं है फिलहाल। वहाँ पे खर्चा तो बहुत बड़ा चुना लग गया। मोबिल नहीं चेंज कराओगे यार, तो यही होगा। जितना भी है पहले मोबाइल चेंज करा, पहले जितना भी हो भाई, तो महीना मोबाइल चेंज करा, कम से कम थोड़ा कंपनी को भी थोड़ा कमाने दो, वरना हमारा जैसा वाट लगेगा। अगर मोबाइल नहीं चेंज करा तो आपके 5 रुपये चक्कर में तो 5,000 $5,000 एवरेज, $5,000 एवरेज भाई। अब आगे देख सकते हो उसका मामा आगे दिखेंगे। लग चुका है और आगे जा रहे हैं, देखिए आप देख रहे हो। बहुत अफसोस हो रहा है यार, लोग यार एक बेस्ट गाड़ी था यार इंजन सीज हो गया उसका। आज ही बन जाएगा, इस आज ही बन जाएगा। नेक्स्ट ब्लॉग आप लोग के साथ में ही होगा। बस आज हमारा घूमने जाने का प्लान था, वो कैंसिल हो गया। मेरा नया प्लान था, वो कैंसिल हो गया था भाई। आज कुछ नहीं है, क्या ही बोले, कुछ जोर से बोल नहीं सकते, अगर सुन लिए तो बेकार हो जाएगा। तो गाइस हम लोग घर पहुँच चुके हैं, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। ओके, बाय बाय, गुड बाय।